नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल देसी कढ़ाई इंग्लिश तड़का में। जैसे कि आपको पता है कि राजस्थान का सबसे फेमस जो खाना है वो दाल बाटी है। आज मैं आपको दाल बाटी बनाना सिखाऊंगी। बाटी दो तरह से बनते हैं। एक बाटी बनता है जो हम उसको सेक के बनाते हैं ओवन में, बाटी ओवन में। एक बाटी जो बनता है उसे बाफला बाटी कहते हैं। वो हम उसको बॉईल करते हैं सबसे पहले, उसके बाद में हम उसको डीप फ्राई या शैलो फ्राई करके बनाते हैं। तो आज हम बनाएंगे बाफला बाटी और चटपटी सी दाल। अब बाफला बाटी बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैं आपको बताती हूँ। बाफला बाटी बनाने के लिए हमने इसमें ऐसे 4 बाउल आटा ले लिया है और हमने इसके बाद में इसमें 3-4 बाउल हमने इसमें बेसन लिया है। हमने बेसन इसलिए लिया था क्योंकि बेसन इसमें डालने से थोड़ा वो कुरकुरा बनेगा, इसलिए हमने बेसन का यूज़ किया। उसके बाद में हमने लिया है नमक, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, अजवाइन लिया है और हमने लिया है थोड़ा सा बेकिंग सोडा और हमने इसमें 2 टेबल स्पून हमने ऑयल लिया है। हमने थोड़ा सा पानी गर्म रख दिया है क्योंकि हम आटा गुनगुने पानी में लगाएंगे। अब हम लगाएंगे बाफला बाटी के लिए आटा। सबसे पहले हम इसमें बेसन मिक्स कर देते हैं, अजवाइन मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हल्की सी हल्दी डालते हैं ताकि इसका थोड़ा कलर अच्छा है। अब हम इसमें नमक थोड़ा स्वाद अनुसार डाल देते हैं। अब हम इसमें तेल डाल रहे हैं। अब हम इसमें बेकिंग सोडा डाल रहे हैं। अब हमने इसमें गर्म पानी डाल दिया है। जब तक हम आटा लगा रहे हैं तब तक हमने बाटी के लिए पानी उबालने के लिए रख दिया है। हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इसके छोटे छोटे पीस करके हम इसके गोल गोल बाटी बनाएंगे। उसके बाद में हम इसको उबालने के लिए रख देंगे। बाटी को इस तरह से हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसको उबालने के लिए रखेंगे। पानी का अच्छा उबाल आ गया है। अब हम इसमें बाटी डालेंगे। बाटी को हम अप्रॉक्स 15 मिनट तक रखेंगे ताकि अच्छे से उबल जाए। उसके बाद में हम इसको गैस को बंद कर देंगे। हमने बाटी को रेडी होने के लिए रख दिया है। ये हमारे बाटी उबल के रेडी हो गए हैं। अब हम इसको नीचे उतार कर ठंडा करेंगे और उसके बाद में हम इसको कट करेंगे। हमने इस तरह से इसके बाटी के 4 टुकड़े करके कट कर लिए हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। हमने बाटी फ्राई करने के लिए कढ़ाई में घी डाल दिया है। अब हम इसमें बाटी फ्राई करेंगे। दाल इसमें बहुत चटपटी चाहिए। बिना चटपटी दाल के दाल बाटी खाने का मज़ा नहीं आता, इसलिए हम अब दाल बनाएंगे। दाल के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, इसमें हमने लिया है ये मूंग वाला मूंगल। दाल के लिए हमने ली है मसूर की दाल और चने की दाल, और ज़्यादा क्वांटिटी में हमने लिया है मूंग मोगर की दाल। और इसके बाद हमने लिया है इसमें ऑयल फ्राई करने के लिए दाल को वापस।
हमने इसमें गार्लिक लहसुन अलग से लिया है और हमने गार्लिक और जिंजर का पेस्ट भी लिया है। अब हम इसमें 2 मिर्ची डालेंगे और 2 टमाटर। ये गरम मसाला सबसे लास्ट में डालेंगे। नमक, मिर्ची और हल्दी पाउडर डालेंगे। ये इंग्रेडिएंट्स हमें दाल बनाने के लिए चाहिए। हमारी दाल अच्छे से भीग के तैयार हो गई है। अब हम इसको उबालेंगे। उबालने के लिए हमने कुकर पहले से ही गर्म रख दिया था। देखो हमारे कुकर में पानी उबल के तैयार हो गया। अब हम इसमें दाल डालेंगे। हमने दाल डाल दी है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे ताकि अच्छे से उबल जाए और नमक के साथ हमने हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। और टमाटर को हम इसमें ही डालेंगे ताकि अच्छे से उबल के इसके अंदर खटाई डाल दे। अब हम दाल को 4 सीटी तक पकाएंगे। कुछ लहसुन हम इसमें ऐड करेंगे और हम कुकर को पैक कर देंगे। दाल के तड़के के लिए हमने राई और जीरे का इस्तेमाल किया है। ये हमने कुकर में जो दाल बॉईल करने के लिए रखी थी वो है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। पैन गरम हो गया है हमारा। अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। हमने इसमें राई ऐड की है। अब थोड़ा लहसुन ऐड करेंगे, अच्छी खुशबू आ जाए। और हमने हरी मिर्च डाल दिया। इसमें वो जिंजर गार्लिक का जो पेस्ट है वो डालेंगे। दाल को ज़्यादा गाढ़ी रखना ना उसको पतली। ये थोड़ी मीडियम होगी तब उसको खाने का थोड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। हमारी दाल पक के रेडी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें हमने गरम मसाला हल्का सा डाल दिया है। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब हम इसको ढक के रख देंगे। रेसिपी थी बाफला बाटी और दाल बाटी हमारे तैयार हो गए हैं और हम इसको लहसुन की चटनी के साथ सर्व करेंगे, जो मैंने सेपरेटली वीडियो बनाकर डाल दिया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। ऐसे ही मेरे नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।